ट्यूटोरियल 51 फायर अलार्म यूजिंग आर्डिनो। फायर अलार्म बनाने के लिए हम फ्लेम डिटेक्टर सेंसर का इस्तेमाल करेंगे। ये सेंसर एक तरह का फोटो डायोड ही होता है जो कि पूरी तरह से ब्लैक कलर का होता है। इसका वायरिंग कुछ इस प्रकार से होगा, जिसके एनोड को हम ग्राउंड प्रोवाइड करेंगे। कैथोड के साथ एक 10K का रजिस्टर लगाएंगे। कैथोड और 10 के दूसरे पॉइंट के साथ हम A0 का कनेक्शन करेंगे, जो कि एनालॉग सिग्नल वायर होगा। आउटपुट में हम बजर लगाएंगे, जिसके लिए हम NPN ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल करेंगे। पिन नंबर 13 के साथ 1K का एक रजिस्टर कनेक्ट करके हम ट्रांजिस्टर के बेस के साथ कनेक्ट करेंगे। इमीटर को हम ग्राउंड प्रोवाइड करेंगे और कलेक्टर का कनेक्शन बजर के नेगेटिव के साथ करेंगे। बजर के पॉजिटिव को हम 5 वोल्ट पॉजिटिव प्रोवाइड करते हैं और बजर के पैरेलल में इंडिकेटर के लिए एक LED कनेक्ट करेंगे, जो कि 470 ओम रजिस्टर के साथ होगा। इस प्रकार से वायरिंग करने के बाद जब भी हम सेंसर के सामने कोई भी फायर प्रोड्यूस होता है, तो फ्लेम डिटेक्टर सेंसर उससे निकलने वाले रे को सेंस करके बजर और LED को हाई कर देता है और हमें पता चल जाता है कि उसके रेंज में कहीं पर फायरिंग हुआ है। इसके लिए कोडिंग करने के बाद हम इसे अपलोड कर देते हैं। इस प्रकार हम इसका सर्किट का कनेक्शन करेंगे और इस प्रकार जब भी इस सेंसर के सामने फायर प्रोड्यूस होता है, तो ये सेंसर उस फायर को सेंस करके बजर को ऑन कर देता है। इस प्रकार ये फायर सेंसर फायर के रे को डिटेक्ट करके बजर को हाई कर देगा। इस प्रकार मल्टीपल सेंसर्स को पैरेलल कनेक्ट करके हम सेंसिंग का एंगल बढ़ा सकते हैं। इस सर्किट का कोड और सर्किट डायग्राम आपको नीचे के लिंक में मिल जाएगा। इस चैनल पे बने रहने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स विद प्रवीण तिहारी इन हिंदी, और सब्सक्राइब करने के लिए ये रेड सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और सीखें डिफरेंट टॉपिक्स के इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स। और कोई प्रोजेक्ट्स आप बनाने की सोच रहे हैं या फिर आपको समस्या आ रही हो, तो आप इस चैनल पे डिस्कस कर सकते हैं।